हेलो गाइस, ये है वीवो का Y53s मॉडल। इस फ़ोन में दिक्कत क्या थी कि इसमें स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही थी। मतलब हो क्या रहा कि अगर हम यहाँ पे कहीं पे प्रेस कर रहे थे इसको, तभी इसमें से आवाज़ आ रही थी। यहाँ पे कभी आवाज़ कम, कभी ज़्यादा, कभी स्क्रू को टाइट करने पे या कभी ढीला करने पे इस फ़ोन में ऐसा होता। बाकी स्पीकर की मैंने मेरा पूरी सप्लाई ठीक थी इस फ़ोन में। दिक्कत तो क्या आती, खाली बस ये कि यहाँ पे प्रेस करो तभी आवाज़ आ रही थी। अब देखो मैंने इसको रिपेयर कर दिया है, मैं आपको आवाज़ इसकी सुनाता हूँ। ये देखो, फुल आवाज़, पूरी आवाज़ फुल खुल, पूरी आवाज़ पूरी की पूरी खुल गई है। अब ये देख लीजिए आप। और ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ मैंने इसमें किया क्या। ये देखो, इसमें क्या करते हैं कि 1 मिनट, हाँ मैं आपको दिखाता हूँ, 1 मिनट। ये देखो, ये जस्ट मैंने भी रिपेयर किया है, आपको दिखाऊँ। इसमें मैंने क्या किया इसमें, ये देखो, एक आपको गौर से दिख रहा होगा, यहाँ पे एक और ये दो, यहाँ पे दो छोटे छोटे कैपेसिटर लगे थे, जो कि यहाँ से सीधे सप्लाई जाती है नीचे, इसमें यहाँ पर आती है इसके जैक पे, जो इसके भी 2 प्रिंट बने होते हैं उसमें सप्लाई आती है। तो होता क्या है कि मैंने इन दोनों को निकाला, और हो क्या था कि जब हम पीछे की ओर से यहाँ से जब ना इसको हम प्रेस कर रहे थे, तभी इसमें आवाज़ आ रही थी, कम कभी ज़्यादा। तो मैंने क्या किया, अभी ये जो आईसी है, रिंगर आईसी, इसकी जो ये रिंगर आईसी है, मैंने क्या करा, इसको हल्का सा पेस्ट करके इसको हीट किया और हल्का सा इसको हिलाया। मतलब इसको दोबारा से क्या बोलते हैं, इसको रिवॉल्विंग करके दोबारा से इसे मैंने फिट कर दिया इस आईसी को। तो क्या है, ये आवाज़ एकदम पूरी क्लियर हो गई, हमेशा के लिए अब ये आवाज़ क्लियर हो गई है। बाकी आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, ठीक है। बाकी थैंक यू आपका। बाकी हम इसको सेट को पैक करके फिर आपको दिखाते हैं एक बार। देखिए गाइस, मैंने ये सेटअप पैक कर दिया है, बाकी का पूरा पैक कर दिया है। अब बाकी मैं आपको इसकी आवाज़ चेक कराता हूँ, वॉइस। बाकी ये कस्टमर भाई साहब बहुत परेशान थे, इन्होंने कई जगह ये फ़ोन दिखाया था, इनका कहीं पे भी काम नहीं हो रहा था। मना करते हैं, बोला कि इसमें स्पीकर चेंज होगा, इसमें वो ख़राब है, इसका स्पीकर चेंज करना पड़ेगा। स्पीकर भी चेंज करके देख रहे हैं उन्होंने, तभी भी उनसे फिर भी ये सेट नहीं हो पाया। फिर आए, ये मेरे पास आए, तो मैंने कहा लाइए अच्छा मैं चेक करके दिखाता हूँ, मैं रिपेयर करके देखता हूँ। तो एक बार मैंने भी ऐसे किया, यहाँ पे जब इसका जो स्क्रू था मेन, वो टाइट कर रहे थे या ढीला, उसको लूज कर रहे थे, तब इसमें आवाज़ आ जा रही थी। फिर थोड़े दिन के बाद वो चली जा रही थी। फिर मैंने कहा आज अच्छा अपना फ़ोन छोड़ दीजिए, उसके बाद फिर चेक करते हैं। तो मैंने आज ये फ़ोन रिपेयर कर ही दिया फ़िलहाल। बाकी मैंने उनको बोल दिया था कि इसमें थोड़ा सा टाइम चाहिए होगा, और कुछ नहीं। बाकी फ़िलहाल कस्टमर का फ़ोन ओके हो गया। वो तो ये कह रहा था कि यार इसका बस कैसे भी एक बार बस सही हो जाए, मैं इसको भेज दूँगा एक बार। तो उन्होंने, मैंने कहा बेचिएगा मत, एक बार मुझे दिखाइए, बाकी देखता हूँ मैं क्या हो सकता है मेरे से। फ़िलहाल फ़ोन बाकी का कस्टमर का ओके हो गया, कस्टमर बहुत हैप्पी हैं ये, ठीक है। बाकी अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी हेल्प मिले तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी थैंक यू, धन्यवाद।